Okay, sir. So we are live now. So hello everyone. Welcome to another session of Voyages into the Past, Otit Probaho. And I am Anirban Ghosh, and today our topic is museum architecture, space utilization and beautification. And our today's speaker is Mr. Bhujang Rama Rao Bobre. Namaskar, sir. Namaste, namaste. So, Mr. Bhujang Rama Rao Bobre is a museum expert in Maharashtra. He is currently appointed as director in archives and museum at Deccan Archaeological and Cultural Research Institution. He did MA and MPhil in history, MA in musicology, and postgraduate diploma in museology. He is a research scholar and surveyor in Andhra Pradesh Government Oriental Manuscript Library, Hyderabad, from 2008 to 9. He served as a senior lecturer in Shivaji College at Udagir, Latur district, Maharashtra. He also served as a museum curator and controller of examination at Gandhi Research Foundation, Jalgaon. He was a coordinator in Khandesh Archives and Museum, Gandhi Research Center, North Maharashtra University, Jalgaon. He also deputed as a curatorial associate for International Exhibition on Gandhi Glowing Global, New Jersey, USA, May 2019. Aside from this, he also published many books with ISBN, including two encyclopedias of museums. He presented many papers in seminars, conferences, workshops, and his papers published in many national and international journals. He visited uncountable number of museums and he did many historical exhibitions. He also delivered many lectures in many seminars before the lockdown. And he also organized and delivers lecture in many online seminars during this pandemic. He also conducts many short-term certificate courses related to Indian heritage. Sir is also conducting a YouTube channel named Indian Heritage, where he uploads beautiful contents related to Indian heritage and culture. So please check out his channel. And it's a really very, very short introduction for Sir. We have to consider many points. So it's really lucky to have him with us. So thank you, sir, and we are really grateful to you. So now the platform is yours. Please start. Thank you. Thanks a lot. This is an wonderful opportunity to me. So all the dear scholars, I'm thankful to this team. Actually, being as the young researchers, यहाँ पर जितने भी सारे हमारे ये जो आज इन्होंने ऑर्गेनाइज किया है, ये जो यंग रिसर्च टीम है, तो मैं उनका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि आज उनकी वजह से हम यहाँ पर मिल पा रहे हैं. द टॉपिक विच टिल नॉट टच्ड बाय रियल मेनी ग्रेट स्कॉलर्स आल्सो. कई सारे इस क्षेत्र के जो विद्वान है, रथी महारथी जो है, जिन्होंने कई सालों से इसमें काम किया, वो लोग भी आज इस टॉपिक को टच नहीं करते हैं पब्लिक टॉक के लिए. व्हाई? बिकॉज सम पीपल्स थॉट दैट इट्स एन आवर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी. कुछ ऐसी बातें हैं कि जो म्यूजियम प्रोफेशन में डिक्लेयर नहीं की जाती या उसे खुलकर बताया नहीं जाता. व्हाई? बिकॉज अगर हम ऐसा करेंगे तो शायद लोग हमसे आगे निकल जाएंगे, ऐसा डर रहता होगा. तो आज हम इस टॉपिक को लेकर के शुरुआत करेंगे, और आपने एक बहुत अच्छा विषय चुना, इसलिए मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ. और आज के अपने इस सेशन की हम यहाँ शुरुआत करेंगे. सो लेट अस स्टार्ट आवर प्रेजेंटेशन नाउ. हम अपना जो प्रेजेंटेशन है उसकी हम शुरुआत करेंगे. सो म्यूजियम आर्किटेक्चर, स्पेस यूटिलाइजेशन एंड ब्यूटिफिकेशन इज द टॉपिक. सो जस्ट अ मिनट, मुझे नेक्स्ट मुझे बोलना है या हम आगे चलेंगे? जस्ट अ मिनट. ओके, ठीक है. ओके, so here I show one tree in front of you. There is a tree. New concepts of art born here, National Gallery of Modern Art, New Delhi. So कभी हम ये सोचते नहीं हैं कि संग्रहालय के बाहर का परिसर भी जो है वो इतना सुंदर होना चाहिए. मगर जब हम नेशनल गैलरी ऑफ मॉडर्न आर्ट को विजिट किए, तो वहां पर हम ये देखे कि कितना सुंदर तरीके से इसे बनाया गया है. और यहाँ हम कभी सोच नहीं सकते कि ऐसी कोई चीज है जो एज अ ब्यूटिफिकेशन के लिए यूज की जा सकती है. मगर यहाँ पर वो हम देख रहे हैं. इसका मतलब है कि ब्यूटिफिकेशन के लिए पर्टिकुलर कोई एक ही ऑब्जेक्ट होना है या कोई विशिष्ट वस्तु होनी है, ऐसा कोई मायने नहीं रखता. आप उसे किस तरह से प्रेजेंट
प्रेजेंट करते हैं उस पर डिपेंड होता है कि व्हाट्स द ब्यूटी। देन मेरे अपने जीवन का सफर जो है, माय लाइफ जर्नी स्टार्ट्स विद सम बेसिक बुक्स ऑफ दिस मैनुस्क्रिप्टोलॉजी एंड म्यूजियोलॉजी। दिस इज माय फर्स्ट बुक विच वाज पब्लिश्ड इन 2012 एंड अप टू नाउ 1100 कॉपीज सेल इन इंडिया एंड अराउंड 16,000 कॉपीज सेल इन यूएसए एंड कैनेडा। वाई जस्ट आई वॉन्ट टू से दैट आप जो भी सोचते हैं, आपको जो भी लगता है कि ये उचित है, हमें इस तरह से करना चाहिए, आप जरूर कीजिए। बट आपका मकसद ये होना चाहिए कि हम जो भी करेंगे वो ऑनेस्टली करेंगे। ये मेरी दूसरी किताब है, म्यूजियम्स एंड आर्काइव्स अ गाइड फॉर प्रिजर्वेशन एंड फ्यूमिगेशन। ये तीसरी किताब म्यूजियम्स एंड आर्काइव्स डिजिटल नेटवर्किंग के बारे में, जो आज भी हमारे यहाँ पर थोड़ा सा टचअप हुआ है इस सब्जेक्ट को, इस फील्ड को, क्योंकि अराउंड 100% म्यूजियम्स ऐसा अगर हम सोचेंगे तो उसमें से सिर्फ 20% ऐसे म्यूजियम्स है कि जहां पर इस सब्जेक्ट को टच किया गया है, और उसमें से सिर्फ 3-4% म्यूजियम्स ओनली कि जो आज डिजिटल के इस नेटवर्क में जुड़े हुए हैं, जैसे इंडियन म्यूजियम कोलकाता हो, नेशनल म्यूजियम दिल्ली हो, तो मगर फिर भी बाकी बहुत सारे ऐसे म्यूजियम अराउंड 96-97% म्यूजियम की जो अभी भी इसमें जुड़े नहीं है। सो म्यूजियम्स आर्कियोलॉजी एंड कल्चर, दिस इज माय फिफ्थ बुक। देन म्यूजियम्स न्यू ईरा ऑफ टेक्नोलॉजी, दिस इज माय 18th बुक एंड 20th बुक। एनसाइक्लोपीडिया ऑफ म्यूजियम्स आर्काइव्स एंड आर्कियोलॉजी, दिस इज द ओनली एनसाइक्लोपीडिया ऑफ म्यूजियम्स इन इंडिया विच इज इन 10 वॉल्यूम्स, 10 वॉल्यूम में मैंने इसको लिखा था। और अभी हम शुरुआत करेंगे म्यूजियम कलेक्शन क्या है। अगर आप एक संग्रहालय खड़ा करना चाहते, ब्यूटिफिकेशन एंड उसका स्पेस यूटिलाइजेशन ये तो बात है, मगर हम जब कलेक्शन करते हैं, हमारे पास म्यूजियम इज इट अ कलेक्शन, एक आपका संग्रह है वो वस्तु संग्रहालय है क्या? ये डेफिनेशन कई बार गलत हो जाता है। कलेक्शन मीन्स नॉट अ म्यूजियम, अ म्यूजियम इज अ कलेक्शन ऑफ द ऑब्जेक्ट्स, बट कलेक्शन मीन्स नॉट द म्यूजियम। एक्चुअली इसको समझ लीजिए, क्योंकि कलेक्शन मेरे पास अपने घर में हो सकता है, मैं कहीं भी रख सकता हूँ, बट एक म्यूजियम वो चीज होती है जो कलेक्शन को पब्लिक के लिए वेल डिस्प्ले किया जाता है, अच्छी तरह से लोगों को देखने के लिए डिस्प्ले किया जाता है। मगर मैं जब कोई संग्रहालय खड़ा करना चाहता हूँ, अभी जो बात है ना स्पेस यूटिलाइजेशन, तो ब्यूटिफिकेशन तो हम बाद में आएंगे, स्पेस यूटिलाइजेशन के बारे में हम बात करेंगे। जब हमारे पास कुछ चीजें होती है, डिस्टर्बिंग सर, कैन यू प्लीज डू द फुल स्क्रीन मोड? हाँ ओके, सॉरी सॉरी, यस जस्ट अ मिनट, नाउ इज इट ओके? नाउ इज इट ओके? नो सर। हाँ बट हियर हियर माय स्क्रीन इज कंप्लीट स्क्रीन, बट सर प्रेजेंटेशन इज नॉट कंप्लीट। Okay, sir. Now is it okay? You okay. Continue. Okay. So, collection जब हम करते हैं, तो collection करते समय हमको ये सोचना है कि हम क्या collect कर रहे हैं। Space utilization की जब बात आती है, तो सबसे पहले यहाँ पर ये जो what is a museum जब हम बोलते हैं, तो मैं अपने हिसाब से जब सोचता हूँ, तो museum कुछ भी हो सकता है। जैसे कोई हम चर्च में जाते हैं, तो चर्च में किस तरह से वो जीसस क्राइस्ट का स्टैचू दिखाया गया है, उसके आजू बाजू का ब्यूटिफिकेशन किस तरह से किया गया। एक मॉस्को में जाते हैं, एक टेंपल में जाते हैं, तो वो आइडल किस तरह से रखा है, वहां आजू बाजू में किस तरह का डेकोरेशन किया गया है। मैं किसी शॉप में जाता हूँ, तो कई मॉल में जाता हूँ, किसी छोटे से शॉप में, तो चीजों को, आर्टिफैक्ट्स को, ऑब्जेक्ट्स को उन्होंने किस तरह से रखा है, तो ये मेरे मैं ये सोचता हूँ कि ये भी एक म्यूजियम है। बट द फंक्शंस इज एन इम्पॉर्टेंट थिंग, तो उसके फंक्शंस क्या है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप स्पेस यूटिलाइजेशन करते समय ये आपको सोचना ही सोचना है कि आप म्यूजियम में जो भी ऑब्जेक्ट डिस्प्ले कर रहे हैं वो किस लिए कर रहे हैं। इज इट ओनली बिकॉज ऑफ योर ओन इंटरेस्ट, सिर्फ मुझे एक शौक है इसलिए मैं कर रहा हूं क्या? नहीं। सेकंड, जैसे हमारे लाइब्रेरीज में हम जाते हैं, किताबों को देखते हैं, लोग स्पेस यूटिलाइजेशन के नाम पे एक कपबोर्ड में, एक रैक में, दो लाइनों में किताबें रखते हैं, बैक साइड वाले बुक्स हमको दिखाई नहीं देते। सो इज इट एंड प्रॉपर स्पेस यूटिलाइजेशन? ये प्रॉपर यूटिलाइजेशन है क्या? नहीं।
हमें उस तरह से प्रेजेंट करना है कि जो देखने में आसान हो और जिसे समझना आसान हो. सो बिफोर प्लानिंग अ न्यू म्यूजियम, फर्स्ट थिंग दैट हाउ गुड इज योर आइडिया. आप जो सोच रहे हैं वो कितना गुड है. वाई? बिकॉज आपके पास जो ऑब्जेक्ट्स आपने कलेक्ट किए हैं वो एक संग्रहालय बनाने के लिए सफिशियंट है क्या? द फर्स्ट क्वेश्चन, इज इट सफिशियंट योर कलेक्शन बिकम एज अ म्यूजियम? इफ नॉट देन व्हाट व्हाट वी हैव टू डू? तो क्या करना है? तो आप आपके शहर में जो दूसरे म्यूजियम है, आर्ट गैलरीज है, कल्चर सेंटर्स है, साइंस सेंटर्स है, इंटरप्रेटिव सेंटर्स है, एग्जीबिशन सेंटर्स है, जो भी है वहां पर, वहां जाइए. उन्होंने क्या किया, किस तरह से किया, उनका अपना क्या पैटर्न रहा, उसके बारे में सोचिए. सिर्फ एक संग्रहालय खड़ा करना, मगर उसके लिए हमारे पास कोई प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं है, मेरे पास अपना खुद का कुछ स्पेस नहीं है, फिर भी मैं खड़ा कर रहा हूं, तो फ्यूचर में मुझे क्या दिक्कतें आ सकती है, ये मैं वहां जाकर के उनका हिस्ट्री जब अध्ययन करता हूं तब मुझे ठीक से समझ में आता है. सो देर इज नो डाउट अबाउट द बेनिफिट्स, कल्चरल, कम्युनल एंड इकोनॉमिक, बट यू मस्ट बी थिंक ओवर कि आपको इस बारे में सोचना ही है. म्यूजियम नीड टू बी वेल रन टू ब्रिंग अबाउट दीज बेनिफिट. आप दुनिया को कुछ अच्छा अगर देना चाहते हैं तो उसे वेल रन भी करना होगा ना. दीज इंक्लूड्स बींग वेल फंडेड, वेल गवर्न, वेल कनेक्टेड टू दियर कम्युनिटी, विथ वेल मैनेज्ड बिल्डिंग्स, फैसिलिटीज, सर्विसेज एंड कलेक्शन. सो एज यू वर्क थ्रू द प्रोसेस, कीप एन ओपन माइंड एंड नोट दैट योर आइडिया माइट नीड टू बी टीज्ड आउट अ बिट फर्दर. अभी जो भी हम कर रहे हैं तो मैं इसको शॉर्ट में ही करूंगा क्योंकि समय जो है हमारे पास, उस हिसाब से हम आगे बढ़ेंगे. हमारे पास जो हमने कलेक्शन किया, मैं सिर्फ इसको शॉर्ट इसमें बताता हूँ. टेक अ स्टेप बैक लुकिंग एंड एट अल्टरनेटिव. संग्रहालय के बजाय हम दूसरा क्या खड़ा कर सकते हैं उसके बारे में सोचिए. अगर आपके पास स्पेस प्रॉपर नहीं है, आपका फंडिंग प्रॉपर नहीं है, दो चीजें, स्पेस एंड फंडिंग, तीसरा मैनेजमेंट भी, फ्यूचर मेंटेनेंस मैनेजमेंट भी अगर नहीं है तो एक कदम आगे एक कदम पीछे आइए और ये सोचिए कि क्या कर सकते हैं. तो आपके शहर में जो दूसरे लाइब्रेरीज है, जो दूसरे एक्सपर्ट्स है, आर्काइव्स है, जो भी है, उनके पास जाकर के क्या हम कोलेबरेशन कर सकते हैं किसी हेरिटेज सेंटर के साथ या दूसरे किसी संग्रहालय के साथ, क्या हम कोई कोलेबरेशन कर सकते हैं? लाइब्रेरी हो, चाहे आर्काइव्स आर्कियोलॉजिस्ट हो, चाहे कोई म्यूजियम हो, हेरिटेज सेंटर हो, उनके साथ कोलेबरेशन करते हुए हम अपना एग्जीबिशन, अपने ऑब्जेक्ट्स को परमानेंट डिस्प्ले कर सकते हैं. सेकंड थिंग, अगर नहीं है इस तरह का, मगर आपके इसमें अगर कोई क्लब है, कोई टाउन हॉल है आपके शहर में, क्योंकि जिसे हम तालुका लेवल सिटीज कहते हैं, तो स्मॉल सिटीज, तो टाउन्स, तो वहां पर इस तरह से क्लब वगैरह होते हैं, टाउन हॉल होता है, तो उनके पास जाकर के उनको रिक्वेस्ट करके भी हम इस तरह से ये कर सकते हैं. अब लास्ट में जो है एक ही ऑप्शन बचता है, सॉरी लास्ट बट वन, डेवलपर टूरिंग एग्जीबिशन. अभी से हम कैसे कर सकते हैं, समझ लीजिए कि आपके पास आपने प्रॉपर रूप से, जिसमें हम जो डिस्प्ले टेक्निक्स होता है उसमें एक डिस्प्ले टेक्निक है मोबाइल एग्जीबिशन. उसके पहले एक आता है हमारा एग्जीबिशन का जो स्टाइल होता है, जिसे हम पोर्टेबल एग्जीबिशन कहते हैं. अगर आपने अपना जो कलेक्शन है उसे पोर्टेबल एग्जीबिशन में अगर कन्वर्ट कर सकेंगे, पोर्टेबल एग्जीबिशन क्या होता है, जिसे हम इजीली निकाल सकते हैं, एग्जिबिट कर सकते हैं, इजीली उसको पैकअप कर सकते हैं, लेके जा सकते हैं, जैसे हमारा सूटकेस होता है, हम उसको खोलते हैं, अंदर की चीजों को निकाल के बाहर रख सकते हैं, अंदर चीजों को रख दिया, पैकअप कर दिया, सूटकेस बंद कर लिया, चले गए. तो लाइक दैट ओनली द पोर्टेबल एग्जीबिशन अगर आप कर सकेंगे, एक व्हीकल को खरीद करके, छोटा व्हीकल हो, बड़ा व्हीकल हो, क्योंकि उसके लिए आपको फिर ज्यादा स्पेस वगैरह की कुछ जरूरत नहीं. सो एक टूरिंग एग्जीबिशन कर सकते हैं, म्यूजियम ऑन व्हील्स, छत्रपति शिवाजी म्यूजियम मुंबई, जिन्होंने इस तरह का एक्सपेरिमेंट किया, या फिर हमारे जो साइंस एग्जीबिशन वैन होते हैं उन्होंने जो किया. लास्ट में एक ऑप्शन रह जाता है कि पब्लिश योर मटेरियल एज अ बुक और अदर पब्लिकेशन. तो आपके पास जो कलेक्शन है अगर वो इतना बड़ा नहीं है कि हम ये सब कुछ कर पाए, तो उसके बारे में एक छोटी सी और अच्छी किताब जरूर लिखिए. अगर लोगों को वो पसंद आए तो लोग आपको हेल्प करेंगे, फंडिंग करेंगे, और आप आगे चल करके उसी का एक छोटा सा क्यों ना हो बट एक स्मॉल म्यूजियम खड़ा कर सकेंगे. सो ये सब करते समय आपके सामने म्यूजियम, जब स्पेस यूटिलाइजेशन करना होगा, ब्यूटिफिकेशन करना होगा, ये सोचिए
ऑडियंस ऑफ द म्यूजियम, आपके म्यूजियम को कौन आने वाला है? जनरल मासेस, आप ये आम पब्लिक के लिए कर रहे हैं, स्टूडेंट्स के लिए कर रहे हैं, पर्टिकुलर रिसर्च स्कॉलर्स के लिए कर रहे हैं, एज ग्रुप उनका क्या है? वो 10 साल से लेकर 80 साल तक के बच्चे हो सकते हैं। लिटरेसी उनका जो है, इंटरेस्ट एंड एक्सपर्टीज अलग अलग हो सकते हैं, कल्चरल बैकग्राउंड अलग अलग हो सकता है, नेशनल एंड इंटरनेशनल विजिटर्स आ सकते हैं। व्हाई वी मस्ट थिंक दिस ऑल पॉइंट्स, क्यों हम उसको यहाँ पर सोचना है? बिकॉज एट द टाइम ऑफ स्पेस यूटिलाइजेशन, कई बार मैं कुछ म्यूजियम के एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। हमारे यहाँ पर जलगांव, महाराष्ट्र का जलगांव डिस्ट्रिक्ट, हमारे यहाँ पे कुछ ऐसे म्यूजियम बनाए हैं कि जिसमें इंडियन मेंटेलिटी को ध्यान रखते हुए, स्टूडेंट्स को ध्यान रखते हुए, एज ऑफ स्टूडेंट ग्रुप, तो वो उसको ध्यान रखते हुए उन्होंने वो एग्जीबिशन का ये बनाया था। बट हुआ यूं कि दो पैनल के बीच में सिर्फ 3 फीट का डिस्टेंस था, जिसमें से एक बच्चा या ज्यादा से ज्यादा दो बच्चे एक साथ में पास हो सकेंगे। बट क्राउड, जो भी पब्लिक आती है बाहर से, तो जिनका थोड़ा साइज बड़ा है, तो प्रॉब्लम हो जाता है। इंटरनेशनल पर्सनैलिटी जब आते हैं तो ये सोचते हैं कि इनको म्यूजियोलॉजी का भी ठीक से ज्ञान नहीं है, वस्तु संग्रहालय शास्त्र, म्यूजियोलॉजी, म्यूजियम साइंस, उसका प्रॉपर नॉलेज नहीं है, इसलिए उन्होंने उसको स्पेस को जो है ठीक से ये नहीं किया। हमें ये सभी पॉइंट्स जो है ध्यान देते हुए हमारा स्पेस यूटिलाइजेशन करना है। जब हम संग्रहालय को निर्माण करेंगे, जिस दिन आप सोचेंगे कि हाँ आप संग्रहालय खड़ा करना ही है, एट दैट पॉइंट अभी इस बात को हम शुरू करते हैं। तो पहले ये सोचिए कि ये संग्रहालय का सफर आप किसके लिए कर रहे हैं। जैसे मैंने कहा कि ये कॉमन पब्लिक के लिए है, एक जनरली अभी पूरे भारत में जो संग्रहालय बने हैं, ये सब इस लाइन पर बने हुए हैं। ये सामने हम जो देख रहे हैं, यानी सब लोग एक ही तरह का ये एग्जीबिशन देखते हैं। यहाँ से एंटर किए, एक गैलरी में घूमे, बाहर आए, दूसरे गैलरी में घूमे, फिर तीसरे सॉरी दूसरे सेकंड गैलरी में आए, थर्ड गैलरी में आए, फोर्थ, और इस तरह से देखते देखते बाहर चले जाते हैं। बट ये आप किसको दिखा रहे हैं, किस भाषा में दिखा रहे हैं? ये लैंग्वेज जो आपने यूज की है म्यूजियम में, अंदर डिस्प्ले पैनल्स जो भी है, जहां पर इंफॉर्मेशन होता है, तो उसमें वो कंटेंट आपने डिजाइन किया है जो आपको समझ में आता है। एज पर योर अंडरस्टैंडिंग लेवल यू डिजाइन दैट ऑल द पैनल्स, बट वॉट अबाउट द चिल्ड्रंस, छोटे छोटे बच्चों के बारे में क्या? वॉट अबाउट द पीपल्स, दोज हु हैव नो एनी नॉलेज, नथिंग न्यू अबाउट दिस आवर म्यूजियम्स आर द टर्म्स विच यू आर यूज इन दैट पैनल्स। आज जिनको पता ही नहीं है कि ये म्यूजियम क्या है, म्यूजियोलॉजी क्या है, तो उन लोगों का क्या? तो ऐसे लोगों को हमने कभी सोचा है क्या? जैसे मैं बोलता हूँ एग्जाम्पल के साथ, छोटे बच्चों को कार्टून समझ में आते हैं, मगर अगर हम सब कार्टून में डिजाइन करेंगे, कोई ग्रेट स्कॉलर्स आएंगे तो बोलेंगे ये क्या बच्चों के इसमें लिखा है। तो ये मुझे सिर्फ ये कहना है, मल्टी लेयर्स म्यूजियम होने चाहिए थे। सभी इसमें तो पॉसिबल नहीं, बट समवेयर इट्स पॉसिबल। सेकेंडरी लेवल हम उसको कहते हैं, एक कॉमन पब्लिक के लिए, दूसरा होता है जो थोड़ा सा अध्ययन करने वाले लोग हैं, जो एज हम कहेंगे टीचर है और लोग, तो वो जिनको थोड़ी सी नॉलेज है, तो फर्स्ट जो लोग देखते हैं वो तो वो देखेंगे, वो नेक्स्ट इसमें भी चलेंगे। बट इसमें तीसरा लेवल भी होता है, जब ज्यादा और डीप नॉलेज जिनको चाहिए, ऐसे अगर लोग आए, तो हम इसको मल्टी लेयर या फिर हम इसको थर्ड स्टेज करते हैं, टेरिटरी लेवल ऐसा कहते हैं। भाई ये इस तरह का म्यूजियम आज की तारीख में भारत में अभी तक नहीं बना है, अभी बनने जा रहा है। पुना बॉम्बे रोड पर कामशेत में काने फाटा बोल के जो एरिया है, जहां पर फोर्स मोटर के मालिक डॉक्टर अभय फिरोदिया जी जैन फिलोसॉफी का वर्ल्ड का सबसे बड़ा म्यूजियम भी बना रहे हैं। 45 एकड़ लैंड पर 130 करोड़ रुपीज का प्रोजेक्ट है, जहाँ का ये डिजाइन करते समय हमने बेसिकली यही बताया था कि ये इस तरह से होना चाहिए कि एक छोटा सा बच्चा आए या फिर कोई ग्रेट रिसर्चर आए, तो उनको भी ये म्यूजियम अपना लगना चाहिए, अटैचमेंट होनी चाहिए म्यूजियम के साथ में। एट द टाइम ऑफ जनरल इसमें हम देखते हैं कि नए म्यूजियम अभी जो बन रहे, मॉडर्न म्यूजियम जो बन रहे हैं, उसमें पर्टिकुलरली यहाँ हम देख सकते हैं आपके सामने कि जो एंट्री करता है, तो एंट्री के बाद अभी कियोस्क ऑफ टेक्नोलॉजी या कुछ टच स्क्रीन, आईपैड्स वगैरह वहां रखे जाते हैं, तो एक जनरल ये होता है। ये जब संग्रहालय में आते हैं, जो अनुभव हम करते हैं, एक इसका ऊपर इसका, अभी ये लेवल की जब हम बात करते हैं,
तो ये प्राइमरी लेवल, सेकेंडरी लेवल, यहाँ पर हम देख सकते हैं अलग अलग लेवल के इसमें ओवरऑल फील जो है म्यूजियम का एट द टाइम ऑफ स्पेस यूटिलाइजेशन प्रॉपरली सीमलेस फॉर्मलेस असेंडिंग डार्क टू लाइट एक्सपेंसिव एंड मिनिमलिस्ट एंड मल्टीप्लिसिटी हाउ नाउ वी विल सी हियर द मेथड ऑफ कम्युनिकेशन. सो म्यूजियम शैल बी डिजाइन टू कैटर टू वेरिड ऑडियंस डेमोग्राफ्स. अभी जब हम बनाते हैं, मैंने यहाँ पर जो नाम यूज किया है डायरेक्टेड पाथ सजेस्टेड पाथ एंड एक्सप्लोरेटरी पाथ, यानी जो हमने कहा था कि प्राइमरी लेवल सेकेंडरी लेवल एंड थर्ड टेरिटरी लेवल थर्शियरी लेवल, देन अभी जो हम कम्युनिकेट करते हैं जो पैनल के द्वारा या जो भी हम दिखाते हैं, तो हम जो मीडियम यूज करते हैं तो ये अलग अलग मीडियम्स, ये ट्रेडिशनल मीडियम है जिसमें हम म्यूजियम में क्या करते हैं शोकेसेस में मैन्युस्क्रिप्ट्स रखते हैं, पामलिफ मैन्युस्क्रिप्ट्स रखते हैं, सामने कुछ जो पट जिसको कहते हैं तो वो पट वहां होते हैं, और ये ट्रेडिशनल मीडियम्स के द्वारा हम लोगों को जानकारी देने की कोशिश करते हैं. और नॉर्मली म्यूजियम में हम जो भी शोकेसेस देखते हैं तो ये इस तरह से देखते हैं. बट आज की तारीख में हमको ये याद रखना है कि अगर आपके पास आपका संग्रहालय सजाने के लिए ब्यूटिफिकेशन फॉर योर म्यूजियम इट्स ब्यूटी ऑफ योर ऑब्जेक्ट्स, तो अगर आपके पास ओरिजिनल आर्टिफैक्ट्स नहीं है तो इस बात को दिमाग से निकाल दीजिए कि ओरिजिनल आर्टिफैक्ट्स ही वहां पर होने चाहिए. इट्स नॉट कंपल्सरी, यू कैन यूज द सिंपल रिप्लिकाज और द इमेजेस देयर इन द म्यूजियम्स आल्सो. अगर आप गांधी रिसर्च फाउंडेशन जलगांव के म्यूजियम को विजिट करेंगे तो पता चलेगा कि वहां पर सिर्फ एक शोकेस में गांधी जी के ओरिजिनल ऑब्जेक्ट्स रखे गए हैं, एंड टोटल 81,000 स्क्वायर फीट म्यूजियम में जो है वहां पर डिस्प्ले बोर्ड्स और उनके ऑब्जेक्ट्स रिप्लिकास और अलग अलग तरह के मीडियम्स को यूज करते हुए इस तरह से एक एग्जीबिशन खड़ा किया गया है कि जहां पर हम ये सोच सभी नहीं सकते कि कोई ओरिजिनल आर्टिफैक्ट्स हो तो ही म्यूजियम बन सकता है. ये हमारे क्योंकि 8.5 साल में उस म्यूजियम का प्रमुख रहा तो हमने ये सोचा था कि म्यूजियम इज नॉट अ शो, इट बिकम्स अ थॉट प्रोसेस, एक विचार प्रवाह बनना चाहिए. म्यूजियम में आए वाह बहुत अच्छा है, बाहर चले गए दिमाग में क्या रहा नथिंग एल्स टोटली ब्लैंक, ऐसा नहीं होना चाहिए. एक सोच एक विचार प्रवाह उसके दिमाग में बनना चाहिए, तो उसके लिए ओरिजिनल आर्टिफैक्ट्स ही हो ये आवश्यकता नहीं है. अगर आपके पास है तो वेल एंड गुड, बट नाउ अडेज एज पर द न्यू टर्म्स ओरिजिनल आर्टिफैक्ट्स हम संग्रहालय में रखे या ना रखे इस पर भी कई सारे डिबेट्स है, मगर हमारा ये क्लियर ओपिनियन मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगा द रिप्लिकास वी मस्ट यूज द रिप्लिकास इन द डिस्प्लेस, ओरिजिनल को नहीं रखना चाहिए. ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है और ये हमारे यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ म्यूजियम स्टडीज जो बर्लिन यूनिवर्सिटी है जर्मनी का डॉक्टर ऑलिवर रम्प वगैरह जो स्कॉलर्स आए थे उनके साथ भी हमने जब ये किया डिस्कशन किया, इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम्स के जो मेंबर्स है हमारे उनके साथ जब हमने डिस्कशन किया तभी ये होता है कि ओरिजिनल आर्टिफैक्ट्स को रखने से कई सारी दिक्कतें हो सकती है, थेफ्ट से लेकर चोरी से लेकर के एनवायरमेंट इफेक्ट तक कई सारे उसके अलग अलग इश्यूज हो सकते हैं. जनरल म्यूजियम में जब आते हैं तो सबसे पहले ये याद रखते हैं हम पुराने जमाने में इस तरह से जो बायोस्कोप वगैरह देखते थे, आज संग्रहालय में जब लोग आते हैं तो सबसे पहले हमें याद रखना है कि उनका दिमाग जो बहुत ही डिस्टर्ब माइंड रहता है तो उनको ऐसा कुछ दिखाइए कि जो उनको अपनी दुनिया से आपके संग्रहालय की दुनिया को जोड़ने के लिए जो है उनको एक इजी आसान सा तरीका हो, और पीसफुल माइंड्स के साथ, यानी उनको लगे कि अरे कुछ तो भी है जिसके साथ हम जुड़ गए हैं और इस तरह से उनको आगे ले जाना है. संग्रहालय में डायरेक्टली कभी मत लेके जाइए, यानी जो हम कहते हैं कि एग्जीबिशन जहाँ शुरू होता है डायरेक्टली मत, बाहर से ही सराउंडिंग एरिया आप जब जो आपका मेन गेट होता है वहां से लेकर संग्रहालय का डोर जो एंट्री होता है वहां तक के इसमें ही ऐसा कुछ बनाइए जहां लोग थोड़ा शांति से सुकून के साथ फिर संग्रहालय के अंदर प्रवेश कर सकें. अब जब संग्रहालय के अंदर आएंगे तो जनरली हम ऐसा देखते हैं स्टोरी टेलिंग वॉल्स जिसको हम कहते हैं, ये भी हमारा एक प्रयोग था. यहाँ पर हम इस तरह से सामने कुछ इमेजेस होते हैं, कुछ जानकारी होती है जिसे देखते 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 वो आगे चला जाता है. स्पेस यूटिलाइज करते समय यहाँ पर ध्यान दीजिए कि लोग क्या करते हैं, एक्चुअली सिर्फ दीवारें जो होती है मेन वॉल जो होती है तो किसी भी हॉल के सिर्फ 4 दीवारों को चिपका कर शोकेसेस खड़े कर देते हैं, हॉरिजेंटल और वर्टिकल शोकेसेस. बट हियर वी कैन यूज द कंप्लीट स्पेस
विद दिस टाइप ऑफ स्टोरी टेलिंग वॉल्स आप इस तरह से कंप्लीट रूम को यूज कर सकते हैं, कंप्लीट हॉल को यूज कर सकते हैं। इस तरह से मैंने एक म्यूजियम डिजाइन किया था हमारे महाराष्ट्र में कोल्हापुर, पुणे के नजदीक कोल्हापुर डिस्ट्रिक्ट हातकणंगले तालुका में कुंभोज नाम का प्लेस है, वहां पर कर्मवीर भवराव पाटिल उनका जो म्यूजियम हमने बनाया था, इंडिया की सबसे बड़ी एजुकेशन ऑर्गेनाइजेशन रही शिक्षण संस्था, तो उनके लिए हमने ये म्यूजियम बनाया था। उस समय मैंने इस तरह का एक डिजाइन वहां किया था। तो कंप्लीट यूज ऑफ द स्पेस, अगर आप पूरा यूज कर सकेंगे स्पेस का तो क्या हो जाएगा कि आने वाले लोगों को भी कम से कम जगह में हम ज्यादा से ज्यादा अच्छी जानकारी दे सकेंगे। कहीं कहीं बीच में आपको अगर आपका संग्रहालय थोड़ा सा अगर बड़ा है तो मॉडर्न म्यूजियम्स केस में आपको थोड़ा सा उनको बैठने के लिए भी जगह देनी होगी, क्योंकि चलते चलते आदमी थक जाता है। अगर हाफ एन आवर या 45 मिनट्स का जर्नी है तो ठीक है, मगर उससे ज्यादा अगर जर्नी है तो उनको थोड़ा सा कंफर्टेबल होने के लिए कुछ अंदर इस तरह की कुछ स्टोरीज उनको सुनने के लिए कि जहां से वो इंटरेस्ट लेते लेते आगे चले और रिलैक्स होकर के आगे चले। तो अगर आपका म्यूजियम मोर देन 30 मिनट्स है, हाफ एन आवर से ज्यादा है, तो कम से कम एक बार बीच में बैठने के लिए, एक दो बार बैठने के लिए कुछ ना कुछ अंदर वो स्पेस होना चाहिए, उस तरह का डिजाइन होना चाहिए। इफ इट इज मोर देन वन आवर तो मिनिमम 3-4 बार बैठने का ये होना चाहिए। तो इस तरह से आप डिजाइन कीजिए। अगर आपका म्यूजियम 2 आवर्स अगर आपका पूरा टाइम लगने वाला है पूरा म्यूजियम देखने के लिए, या 3 आवर्स लगने वाले है, तो इस तरह से डिजाइन कीजिए कि 3 आवर्स में यानी 1 घंटे में मिनिमम वो 10 मिनट या 10 से लेकर 15 मिनट तक उसको बैठने के लिए कहीं पर डिस्प्लेस हो कि जहां वो बैठकर देख सके या सुन सके, जानकारी ले सके। तो इसे याद रखिए, तब जा करके वो इजी होगा। अगेन बट द स्लाइड्स आर नॉट मूविंग, अब स्लाइड मूव हुआ, अभी दिखाई दे रहा है। हाँ अभी दिखाई दे रहा है, कीजिए मतलब नेक्स्ट स्लाइड कीजिए। हाँ अभी हो रहा है, अब तक कुछ नहीं दिखा था। आपने आपने कहां तक देखा था, कुछ बोल सकेंगे? स्लाइड नंबर 9 और ओ सॉरी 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 यहां तक आपने देखा सिर्फ, ओ वेरी सॉरी। तो अगर आप मुझे तो उसी समय तो नेक्स्ट में ये हमने देखा था उस सॉरी तो हमने ये ऑडियंस ऑफ द म्यूजियम के बारे में बात की थी, जनरल मासेस, देन स्टूडेंट्स, देन द रिसर्च स्कॉलर्स, देन एज ग्रुप के हिसाब से अगर हम चले तो 10 से 80 साल तक, फिर उसके बाद वैरिड लिटरेसी इंटरेस्ट एंड एक्सपर्टीज, देन डिफरेंट कल्चरल बैकग्राउंड पीपल्स, देन नेशनल इंटरनेशनल विजिटर्स, और ये प्राइमरी लेवल जिसमें हम आज का जनरल म्यूजियम का जो ये देखते हैं, तो इस तरह का डिजाइन होता है। सेकंड स्टेज में हम इस तरह से उसको बना सकते हैं फॉर द टीचर्स एंड द स्कॉलर्स, और थर्ड इसमें जो डीप नॉलेज चाहते हैं उनके लिए इस तरह से बना सकते हैं। और ये हमने दिखाया था कि जनरल इसमें एंट्री करते हैं, बट ये जो ये स्पेस उसका लेवल्स है, अलग अलग लेवल्स। फिर उसके बाद ओवरऑल फील संग्रहालय का जो होता है म्यूजियम का, उसके बारे में किया। अब जो मेथड ऑफ कम्युनिकेशन जो है, मीडियम्स जो यूज किए जाते हैं संग्रहालय में, तो ट्रेडिशनल मीडियम्स इस तरह से यूज किए जाते हैं, हमारा संग्रहालय सजाने के लिए, उसे अच्छा दिखाई दे, इसलिए लोगों को ऐसा लगता है कि ज्यादा से ज्यादा रेयर आर्टिफैक्ट्स एंटीक्विटीज कलेक्ट करें, तो इसलिए ये हम यहाँ पर पेपर मैनुस्क्रिप्ट, पाम लीफ मैनुस्क्रिप्ट और ये देख रहे हैं, और ये जनरली इस तरह से हम संग्रहालय को देखते हैं। बट नाउअडेज इस तरह का हम उसके रिप्लिकाज और इमेजेस को यूज करके भी संग्रहालय को डिजाइन कर सकते हैं, इट बिकम अ परफेक्ट म्यूजियम, अगर आप इस तरह की कोशिश करेंगे बन सकता है। अभी तक मैंने 12 म्यूजियम का इस तरह से डिजाइनिंग किया हुआ है, और ये जो मैंने दिखाया था कि संग्रहालय में डायरेक्ट एंट्री करने से पहले कहीं एक ऐसा रूम, कहीं ऐसा स्पेस बनाइए जहां लोग बाहर से आने के बाद वहां पर बैठ के थोड़ा रिलैक्स हो सके, थोड़ा मूड उनका ये हो सके, फ्रेश हो सके। उसके बाद संग्रहालय की ये स्टोरी टेलिंग वॉल्स यानी सिर्फ 4 दीवारें हैं और 4 दीवार को चिपका करके ही शोकेसेस बने हुए है, इस तरह से ना डिजाइन करते हुए आप पूरी जगह का इस तरह से यूज कर सकते हैं। सो दिस इज एन डिजाइन स्टोरी टेलिंग वॉल जो मैंने कोल्हापुर डिस्ट्रिक्ट हातकणंगले तालुका कुंभोज में इस तरह का बनाया था। उसके बाद जब मैं बता रहा था कि संग्रहालय में कई जगह पर बैठने की व्यवस्था होनी चाहिए, 1 घंटे का अगर संग्रहालय है तो मिनिमम 10 मिनट्स वहां पर बैठने की सुविधा हो। फिर अभी हम चलेंगे ये इंटरएक्टिव मीडियम्स। तो इंटरएक्टिव मीडियम में आजकल कई सारे इंटरएक्टिव मीडियम्स है, जैसे हम यहाँ पर देख रहे हैं टच करके, हम जो देखते हैं टच स्क्रीन टेक्नोलॉजी, डिजिटल मीडियम्स को हम देख सकते हैं,
यहाँ डिजिटल मीडिया में फिर कई सारे और भी ये है, जैसे अभी हम यहाँ देखेंगे कि यहाँ नेचर और ये डिजिटल मीडिया का एक कॉम्बिनेशन किया गया है। ये एक मेरी अपनी सोच है इस तरह से क्यों करना है, क्योंकि मैं हमेशा ये सोचता हूँ अगर पूरी तरह से आप आर्टिफिशियल की दुनिया में चले जाएंगे तो बड़ी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि मैं जब कुदरत से छूट जाता हूँ या टूट जाता हूँ, तो वेन देर इज नो एनी अटैचमेंट विथ द नेचर, देन वेन आई केम बैक अगेन इन द नेचर, मे बी आई कैन अटैच विथ योर म्यूजियम, अदरवाइज टोटली आई विल फॉरगेट योर म्यूजियम। तो ये हो सकता है, क्योंकि ये रिसर्च से प्रूव हो चुका है, जब आप एक ऐसी अलग दुनिया खड़ी करते हो कि जो हमारी हर रोज की डेली लाइफ की दुनिया से बहुत अलग है, तो शायद मैं उसमें या तो पूरी तरह से डूब जा सकता हूँ या तो मैं पूरी तरह से उससे दूर हो सकता हूँ। तो मैं हमेशा ये चाहता हूँ कि इसका एक बेस्ट कॉम्बिनेशन हम बनाए। सो विच टाइप ऑफ मीडियम्स यू यूज? यूज ऑफ सराउंडिंग नेचर, एयर, स्काई, लाइट, ग्राउंड वाटर एंड आर्टिफिशियल आर्किटेक्चर विथ दिस ह्यूमन कॉम्बिनेशन, क्योंकि हमारा शरीर भी इन्हीं पंचमहाभूतों से बना है और कुदरत भी इन्हीं पंचमहाभूतों से बनी है। तो हम आर्टिफिशियल का और नेचर का इस तरह से एक बेस्ट कॉम्बिनेशन अगर कर सकेंगे तो ये बहुत अच्छा होगा, और इसी में हम डिजिटल मीडिया और ये दे सकते हैं। जैसे अभी यहाँ पर सामने एक देखिए, ये इकोलॉजिकल साइकिल को होलोग्राफी प्रोजेक्शन के द्वारा बताने की कोशिश यहाँ पर की है। इसका मतलब क्या है कि आप उसको डिजिटल की मीडियम में नेचर के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हो। ये हमने कहाँ से बनाया था? ये बना था जब हम छत्रपति शिवाजी म्यूजियम मुंबई में गए थे, वहां पर एक 6th क्लास की लड़की क्रेया महाजन, उसने ये बताया था कि हमें संग्रहालय माने क्या होना चाहिए। मैं हमेशा ये बोलता हूँ कि म्यूजियम की डेफिनेशन बड़े बड़े रिसर्च स्कॉलर क्या करते हैं, इससे ज्यादा मेरे लिए ये बात मायने रखती है कि छोटे छोटे बच्चे जो संग्रहालय में सबसे ज्यादा संख्या में आते हैं वो क्या सोचते हैं कि उनको कैसा म्यूजियम चाहिए। आई ऑलवेज बी सीरियस विथ द डेफिनेशन बाय दैट चिल्ड्रंस ओनली, क्योंकि वो बच्चे कहते हैं कि संग्रहालय हमें ऐसे चाहिए कि जहां पर हम कुदरत के साथ हमें जोड़ा जा सके, हमें हमारे एनवायरनमेंट के बारे में, पेड़ पौधों के बारे में, पशु पक्षी पंछियों के बारे में जानकारी मिल सके। तो इस तरह का हम क्या कर सकते हैं वो ये हमने यहाँ पर दिखाने की कोशिश की है। इंस्टॉलेशन जब आप कुछ भी करते हैं, मैं हमेशा म्यूजियम में देखता हूँ कि जो ऑब्जेक्ट होते हैं सिर्फ फ्रंट साइड से हम देख सकते हैं, बैक साइड से नहीं देख सकते। ओनली इन द फ्यू म्यूजियम्स, अभी जैसे मैं हमेशा अलग अलग पर्टिकुलरली जैन म्यूजियम जो होते हैं तो उसमें वो क्या करते हैं कि बैक साइड में एक मिरर रखते हैं और आप बैक साइड भी उसका देख सकते हैं, इस तरह से कर सकते हैं। बट यूजुअली हम 2D में ही देख सकते हैं, बट इस तरह का इंस्टॉलेशन कीजिए कि वो लोग सब तरफ से अच्छी तरह से देख सके, नहीं तो क्या होता है कई बार समझने में दिक्कत हो जाती है। अभी ये एक एक सिंपल सा प्रयोग हमने किया था कि लोग हमेशा मुझे ये कहते हैं, मोस्ट ऑफ पर्सन स्कूल्स कॉलेजेस एंड ऑर्गेनाइजेशंस, वो मुझे ये कहते हैं कि हमारे पास सर जगह ही नहीं है तो हम क्या करें। तो हम उनको ये कहते हैं कि आपका सामने वाला जो मैदान आप हमेशा यूज करते हैं, यानी आपका कॉलेज का एंट्री गेट से लेकर के आप जो कॉलेज के अंदर आ जाते हैं तो वहां तक की स्पेस आप मुझे अगर देंगे तो मैं उसी में म्यूजियम डिजाइन कर सकता हूँ, आपका रास्ता का रास्ता रहेगा और मैं उसमें म्यूजियम डिजाइन कर सकूंगा। तो मैंने इस तरह का एक डिजाइन उसमें ये किया था। कई बार ऐसा होता है कि वो भी जगह नहीं है, मैदान ऐसा यानी मेन गेट से करके अंदर डोर तक आने तक भी स्पेस नहीं है, तो छत के ऊपर हम इस तरह से ये कर सकते हैं। तो हमने रूफटॉप को इस तरह से ये किया कि पुराना छत था, बस उस छत को यानी एक्चुअली उनका यहाँ तक ये था, हमने उस वॉल को थोड़ा सा सिर्फ बढ़ा दिया और ऊपर से इस तरह से कलरफुल ग्लासेस लगा दिए, एक डोम के जैसा बनाया, और जो ऊपर आने का जो गेट बनाए उस गेट को भी, पुराना गेट था एक्चुअली, मगर उसको भी हमने इस तरह से ये ग्लासेस बना दिए, और छत के ऊपर का स्पेस को भी इस तरह से डिजाइन किया कि उसमें भी हम पूरी स्पेस को ठीक से यूज कर सके। सो 100% यूज ऑफ द स्पेस। आप हमेशा संग्रहालय में देखिए कि हमारे म्यूजियम में, जनरल टर्म्स में बोलता हूँ, हमारे भारत के जितने भी संग्रहालय है, जितने मैं अभी तक विजिट कर चुका हूँ, 180 म्यूजियम्स का अभी तक डॉक्यूमेंटेशन हमने पूरा किया है। तो ये हमारा एवरेज ये है, हमारे म्यूजियम में ओनली 15%, 15% स्पेस जो है वो यूटिलाइज किया जाता है
85% स्पेस जो है आज भी यूज नहीं किया जाता है। मैं ये बात कर रहा हूं मेन एंट्री जो आपका गेट का एंट्री होता है वहां से लेकर के पूरे बिल्डिंग का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसकी बात करूं, ओनली 15% स्पेस यूज्ड, मगर 100% बेस किस तरह से यूज कर सकते हैं ये जिस दिन सोचेंगे उस दिन सही मायने में हमारा म्यूजियम एक एजुकेशनल हब बन जाएगा, मगर हम लोग उस तरह से उसको डिजाइन करना है। यहाँ पर जब हम संग्रहालय को बनाते हैं, बड़े अगर म्यूजियम्स हो तो हमें वहां टिकट लेते समय हमारे बैग्स रखने के लिए, हमारे ऑडियो गाइड पोर्ट जो भी होता है उसको रखने के लिए, मैं ये जानबूझकर बता रहा हूँ क्योंकि कई सारे म्यूजियम बनते तो है मगर हमारे पीठ के ऊपर जो बोझ होता है, जो लगेज बैग होता है, वो हमें ऐसे ही लेकर के जाना पड़ता है। कई सारे डिस्ट्रिक्ट म्यूजियम्स, गवर्नमेंट म्यूजियम्स में भी मैंने ये देखा है, हमारा बैग हमारे साथ ही बोझ उठा करके जाना पड़ता है, तो बड़ा दुख लगता है। मैंने उनसे वो रिक्वेस्ट किया था, क्या मैं मेरा बैग आपके यहाँ सामने रिसेप्शन काउंटर के पास रख के जा सकता हूँ? उन्होंने कहा नहीं, कोई चोरी करेगा तो हमें कुछ पता नहीं, आप अपना बैग साथ में लेके जाइए। देन हाउ कैन आई ट्रेवल इन ऑल ओवर द म्यूजियम, किस तरह से मैं पूरा म्यूजियम देख सकूंगा? नहीं देख सकता क्योंकि कुछ देर के बाद थक जाता हूँ उस बोझ को उठाकर ही, तो मैं क्या करता हूँ जल्दी से अपना जर्नी खत्म करके वापस आ जा। तो ये हमें ध्यान रखना ही रखना है संग्रहालय बनाते समय कि जो भी जहां पर भी टिकट लेते हैं उसी समय हमारे बैग वगैरह जो होते हैं वो ठीक से रखें, इंफॉर्मेशन ब्राउशर्स ये पैम्फलेट जो भी है आपके संग्रहालय का वो वहीं पर उनको दिया जाए, एट द टाइम ऑफ टिकट परचेसिंग ओनली। वहीं पर अगर देंगे तो क्या होगा, वो पढ़ते पढ़ते जानकारी लेते हुए अंदर जा सकते हैं, जैसे हमारे अजंता एलोरा हेरिटेज साइट्स पर भी हम जाते हैं तो मांगने के बाद हमको वो ब्राउशर मिलता है, अदरवाइज देते भी नहीं है कई जगह पर, तो वो जरूर लीजिए, मांग लीजिए और लेकर के थोड़ा सा पहले 5 मिनट समय दीजिए, पढ़िए, ताकि आपको ये पता चलेगा इस संग्रहालय में बेस्ट क्या है और आपको देखना क्या है, नहीं तो ऐसे ही फिर वो चला जाएगा। अभी हम किस तरह से उसको प्लानिंग्स को ये कर सकते हैं उसका एक एग्जाम्पल मैंने यहाँ दिखाया है। देखिए एक सिंपल हमने सिर्फ थ्रेड्स को यूज करके और लोहे की सलाखें जो होती है उसको यूज करके ये गांधी का स्टैचू और ये सिर्फ ये बनाया है, सिंपल टेक्निक्स के ये बनाया है। तो जब हम म्यूजियम को डिजाइन करते हैं उस समय एक बात को याद रखें, जो विजिटर हमारे संग्रहालय में आते हैं तो उस समय लोग फिजिकली हमारे साथ जुड़े रहते हैं, बट अगर आपके पास जानकारी देने वाला गाइड है वो उनको ठीक से जानकारी अगर देता है या आपके पैनल अगर प्रॉपर रूप से डिजाइन किए हुए हैं तो लोग हमारे साथ इंटेलेक्चुअली भी जुड़ जाते हैं। एंड लास्ट होता है इमोशनली टच, इफ योर म्यूजियम इज प्रॉपरली डिजाइंड विद द ब्यूटिफिकेशन, करेक्ट ब्यूटिफिकेशन, ब्यूटिफिकेशन मीन्स नॉट ओनली द ग्लोरीफाई, सिर्फ उसको चमक चमक लाइट वगैरह ऐसा नहीं, ब्यूटिफिकेशन इन ऑल टर्म्स, यानी जिसको हम कह सकते हैं कि प्रॉपर जानकारी हो, जहां पर आजू बाजू का सराउंडिंग नेचर ब्यूटिफिकेशन हो और सर्विसेज में ब्यूटिफिकेशन हो, हर चीज में सुंदरता होनी चाहिए, तो लोग इमोशनली हमारे साथ जुड़ जाते हैं। वंस दे अटैच विथ यू इमोशनली दैट नेटवर्क, दैट कनेक्शन विल बी फॉर एवर, वो हमेशा के लिए आपके साथ जुड़े रहते हैं। अभी चलिए हम थोड़े से कुछ ऐसे प्लान्स देखेंगे स्मॉल म्यूजियम में, इस तरह का हम सिंपल जनरल प्लान देखते हैं, एग्जीबिशन हॉल, लॉबी, म्यूजियम शॉप वगैरह, ये इस तरह का उसका डिजाइन किया जाता है। और थोड़ा सा बड़ा जब म्यूजियम होता है तो उसमें अलग अलग हॉल होते हैं, जब उसमें हम देखते हैं कि फिर गैलरीज होती है, अलग अलग तरह के गैलरी होती है, जैसे आर्ट गैलरी, पेंटिंग्स गैलरी, स्कल्पचर्स गैलरी। अब जो थोड़ा और बड़ा म्यूजियम होता है उसमें सेक्शंस होते हैं, तो ये हमारा इंडिया का सबसे पहला इंडियन एजुकेशन हेरिटेज म्यूजियम है जो नासिक में बन रहा है और इसका मैं कमेटी प्रेसिडेंट हूँ अभी यहाँ पर, तो ये वर्ल्ड एजुकेशन विंग, इंडियन एजुकेशन विंग, महाराष्ट्र एजुकेशन विंग एंड नासिक डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन विंग। इट मीन्स एट द टाइम ऑफ डिजाइनिंग योर म्यूजियम स्पेस यूटिलाइजेशन के समय हमको याद रखना है सेक्शंस उसमें होने चाहिए अलग अलग। फिर उसके बाद ये उसी म्यूजियम का बिल्डिंग आप देख रहे हैं, एक्चुअली ये 100 ईयर्स ओल्ड बिल्डिंग है मगर हमने उस तरह से इसको रिनोवेट और डिजाइन किया कि अभी इनॉग्रेशन होना है म्यूजियम का बाकी, मगर अब तक इसको 2 नेशनल अवार्ड प्राप्त हो चुके हैं। सो इस तरह से आप म्यूजियम का, ये हमारा लालबाग पैलेस इंदौर का है और ये हमारे सालारजंग म्यूजियम हैदराबाद का ये है जहां पर हम ये ब्यूटिफिकेशन देख सकते हैं। बट इन द लार्जेस्ट म्यूजियम्स देर आर नॉट द सेक्शंस ओनली बट देर आर द डिफरेंट बिल्डिंग्स, कई बिल्डिंग्स होते हैं उसमें, उसको विंग्स भी कहा जाता है। तो ये ब्रिटिश म्यूजियम का पिक्चर हम यहाँ पर ये डिजाइन देख रहे हैं,
ये उसका एंट्री बिल्डिंग, और इस तरह से कई सारे वर्ल्ड के जो बड़े बड़े म्यूजियम है, हर्मिटाज म्यूजियम है सेंट पीटर्सबर्ग रशिया का, उनकी जो बिल्डिंग्स है वो बिल्डिंग्स को ही इतना सुंदर रूप से उन्होंने रखा है, हेरिटेज प्लेसेस, और उस हेरिटेज प्लेस में उन्होंने हेरिटेज म्यूजियम्स बनाए हैं। सो जब वास्तु की सुंदरता को भी बरकरार रखा जाता है, हमारे यहाँ क्या होता है कि जो ओल्ड बिल्डिंग्स होते हैं वो संग्रहालय के लिए जब दिए जाते हैं, तो वो आई एम वेरी सॉरी टू से, बट इन आवर मेनी म्यूजियम्स, कई सारे म्यूजियम है जो यूनिवर्सिटी लेवल के म्यूजियम है, मैं यूनिवर्सिटी में भी कई गया हूँ, तो वहां देखता हूँ कि बिल्डिंग जो होता है वो एक्चुअली एक हेरिटेज प्लेस होता है, बट उसको प्रॉपर ध्यान नहीं दिया जाता, और पानी टपकता रहता है, शोकेसेस के ऊपर जो होता है कपड़ा बिछा कर रख देते हैं, मगर यहाँ पर हम देखते हैं कि एट सच हेरिटेज प्लेस ब्यूटिफुली दे आर डेकोरेटेड दिस म्यूजियम्स। नाउ मॉडर्न इसमें अगर हम देखेंगे तो ये अमेरिका का जो नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम है, जहां पर मैं मई 2019 में जहां विजिट के लिए गया था, तो जनरली यहाँ हम देखते हैं उन लोगों का पूरा ध्यान होता है कि वो उस बिल्डिंग की, उस वास्तु की सुंदरता को बरकरार रखते हुए संग्रहालय को सुंदर बनाते हैं। आर्टिफैक्ट्स, डिस्प्ले टेक्निक्स, जो भी शोकेसेस या जो इंफॉर्मेशन डिस्प्ले पैनल्स, इंफॉर्मेशन बोर्ड जो होते हैं वो बहुत अच्छी तरीके से डिजाइन किए होते हैं। तो दोनों को हमें ध्यान देना है, वास्तु को भी और वस्तुओं को भी। अब जो म्यूजियम का एक जनरल प्लान होता है तो उसमें हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जो डिस्प्लेज होते हैं, ग्लास डिस्प्ले या डिस्प्ले रैक्स जो होते हैं, इसे कितना हाइट होना चाहिए, कितना ये होना चाहिए, एक जनरल प्लान। मैंने आपको स्पेस यूटिलाइजेशन का टॉपिक है, इसलिए अगर एक 15x12 का अगर रूम है तो उसमें जो पैनल होते हैं उनका कितना साइज चाहिए, कितना हाइट चाहिए, वो हमने यहाँ पर दिखाया है डिटेल रूप में। हम जब देखते हैं तो सर्कुलेशन पैटर्न, क्योंकि स्पेस को जब पूरी तरह से यूज करना है तो आप कहाँ पर खड़े रह के चीजों को देख रहे हैं, बैठ के देख रहे हैं, खड़े रह के देख रहे हैं, आईसाइट क्या होना चाहिए, उसमें पैनल का हाइट कितना होना चाहिए, उसके साथ साथ टेम्परेचर कितना होना चाहिए, क्योंकि बहुत हॉट हो तो भी हम ज्यादा ये नहीं कर सकते संग्रहालय, चाहे जितना भी सुंदर बनाइए मगर हम नहीं देख सकते। उसमें जो लाइट्स को ये किया है, लगाया गया है, यानी जो शोकेस के अंदर लाइट होते हैं वो लाइट्स, जो शोकेस के बाहर हम जिस रास्ते से चलते हैं वो लाइट, और जो बड़े लाइट्स यूज किए जाते हैं, ऐसा तीन तरह के जो लाइट होते हैं। तो एक शोकेस में जो लाइट होते हैं हमारे यहाँ पर, मैक्सिमम म्यूजियम्स में आज भी शोकेस में प्रॉपर रूप से लाइट नहीं है, उसका आप अगर देखना है फोटोग्राफ जब निकालते हैं तब थोड़ा ध्यान से देखिए, फोटोग्राफ्स प्रॉपर नहीं आते हैं, वो बहुत ही ब्लर रूप से फोटोग्राफ आते हैं। वाई, कहीं तो भी कुछ गड़बड़ है, प्रॉपर लाइट अरेंजमेंट्स नहीं है। पूरे महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र और तेलंगाना, चार स्टेट की अगर मैं बात करूं तो एक ही लाइट के एक्सपर्ट है जो अभी बेंगलोर में रहते हैं। तो इस तरह से हमारे पास इसके एक्सपर्ट्स की कमी है। अभी यहाँ हम देख सकते हैं कि अंदर के ऑब्जेक्ट्स के साथ साथ जहां से लोग चलते हैं वहां पर भी प्रॉपर रूप से लाइट होना चाहिए, और जो बड़े डिस्प्लेज ये होते हैं तो उसके ऊपर भी इस तरह का लाइट प्रॉपर होना चाहिए। अभी ये लाइट इतना अच्छी तरीके से बनाया गया है कि हमको ऐसा लगता है ये ओरिजिनली है, बट एक्चुअली ये पिलर जो है इसके पीछे ये लगाया हुआ एक पोस्टर है, और इस पोस्टर के ऊपर इस तरह से लाइटिंग किया हुआ है। बट कहीं थोड़ा सा और मिस्टेक हुआ है, देख रहे हैं आप कि इसके ऊपर का जो ये ग्लास के, इसमें से हम जब फोटो का ये करते हैं तो सामने वाले लाइट जो होते हैं तो वो उसके ऊपर आते हैं। सो थोड़ा सा और भी कहीं तो भी कुछ कमियां हैं जिसे हमें दूर करना है। जो जनरल शोकेसेस म्यूजियम में आज यूज किए जाते हैं वो इस तरह से शोकेसेस यूज करते हैं, बट जब थोड़ा ब्यूटिफिकेशन का मुद्दा आता है तो एयर टाइट शोकेसेस के बारे में लोग सोचते हैं, बट एयर टाइट शोकेसेस के बारे में थोड़ा डीप से नॉलेज लीजिए और तभी बनाइए। कई सारे लोग इसमें फंसाने की कोशिश करते हैं, बट ये कोई बहुत हार्ड तरीका नहीं है। तो अगर सिंपल, अगर आपको नॉलेज हो, जनरल नॉलेज हो, तब आप भी इस तरह से ब्यूटीफुल शोकेसेस बना सकते हैं। और प्रॉपर मेंटेनेंस संग्रहालय में जो करना है, तो आपके संग्रहालय का जो भी पूरा बजट है 50% बजट आप मेंटेनेंस के लिए यूज करना है। मेंटेनेंस मींस नॉट ओनली द क्लीनिंग ऑफ योर दिस रूफ एरिया और योर दिस लैंड एरिया, सिर्फ उसको जमीन को क्लीन रखना है और आपका छत क्लीन रखना है, इतना ही मायने नहीं रखता है। कंजर्वेशन, प्रिजर्वेशन ऑफ द आर्टिफैक्ट्स आल्सो, द क्यूरेटिंग ऑफ आर्टिफैक्ट्स एंड ओवरऑल द एंटायर म्यूजियम इज व्हाट कॉल्ड एज द कंप्लीट मेंटेनेंस। तो इसको ध्यान रखना है।
तभी जाकर के संग्रहालय में आपका जो भी फर्नीचर है वो इस तरह से नीट एंड क्लीन दिखाई देगा। जब आप अंदर की सुंदरता को ध्यान देते हैं, उसी समय अगर आप बाहरी सुंदरता को भी अगर ध्यान दें, यानी संग्रहालय के आजू बाजू का जो परिसर है वो भी अगर उतना ही सुंदर अगर आप बना सके, द ब्यूटिफिकेशन इनसाइड एंड आउटसाइड ऑल्सो। तो दिल की सुंदरता के साथ साथ शरीर की सुंदरता को जैसे हम ध्यान देते हैं ना, आजकल तो हम शरीर की सुंदरता को ज्यादा ध्यान देते हैं, दिल की सुंदरता को बाद में देखते हैं, बट म्यूजियम में उल्टा है। म्यूजियम में लोग अंदर की सुंदरता को देखते हैं, बाहर कोई ज्यादा देखता नहीं है। ये मैं जनरल अभी तक का जो अनुभव है उसे बता रहा हूँ, मगर यहाँ का एक एग्जाम्पल, ये हमारा जलगांव महाराष्ट्र का गांधी रिसर्च फाउंडेशन म्यूजियम है जो अजंता के नजदीक है। यहाँ बाहर का एरिया आप देख सकते हैं, विच एरिया एक्चुअली कॉल्ड एज द ड्राई और बैरन लैंड एरिया इन 1986, बट नाउ अ डेज इन द सराउंडिंग रीजन ऑफ दिस आवर म्यूजियम 3,77,000 बिग प्लांट्स आर देयर, बड़े वृक्ष जो है वो 3,77,000 है, और छोटे बड़े मिलाकर के कंप्लीट 8.5 लाख पेड़ पौधे यहाँ पर है। 3 ईयर्स नेशनल ग्रीन बेल्ट अवार्ड प्राप्त हुआ, जिसको कभी ड्राई लैंड या बंजर जमीन के नाम से जाना जाता था। इसके आजू बाजू के हिल्स को अगर आप देखेंगे तो ये आज भी वैसे के वैसे बैरल पड़े हुए है, बट यहाँ पर पद्मश्री डॉक्टर भंवरलाल जी जैन जिनका ये विजन था और उन्होंने इसे ध्यान रखा और इस तरह से बनाया। सिर्फ बाहर का ये नहीं, बल्कि जब बिल्डिंग को निर्माण किया गया तो उस समय भी ये म्यूजियम का बिल्डिंग इस तरह से बना कि जिसमें सीमेंट का बिना यूज किए एनवायरनमेंट को पूरा ध्यान देते हुए स्टोन जो है जिसे हम ओल्ड टेंपल आर्किटेक्चर स्टाइल कहते हैं, तो उस तरह से इसको निर्माण किया गया। और भारत का ये ऐसा पहला म्यूजियम है कि जिसको ग्रीहा का और लीड्स का प्लेटिनम अवार्ड और गोल्ड अवार्ड मिला है, आर्टिस्ट इन कंक्रीट अवार्ड एशिया फेस्ट मिला हुआ है। सो दिस इज द फर्स्ट म्यूजियम इन इंडिया एंड द सेकंड म्यूजियम इज बिहार म्यूजियम पटना। तो मैं ये जरूर ये कहता हूं कि अगर हम इस तरह से इसको पूरा ध्यान देकर अगर निर्माण करें, दूसरी बात कि संग्रहालय जब बनाते हैं तो उसी समय थोड़ा सा आपका स्पेस जो है आप रिसर्च और रेफरेंस लाइब्रेरीज के लिए भी जरूर यूज कीजिए, क्योंकि अगर आप सचमुच में स्कॉलर्स को आपके संग्रहालय के साथ अगर जोड़ के रखना चाहते हैं तो शो के साथ साथ, यानी म्यूजियम म्यूजियम का शो के साथ साथ एक रिसर्च लाइब्रेरी भी वहां पर हो, ये बहुत आवश्यक बात है। आप डिजिटल आर्काइव्स बना सकते हैं या फिर एक ओरिजिनल आर्काइव्स वहां बना सकते हैं। लोगों को निवास की व्यवस्था के लिए कुछ स्पेस जरूर हो सकता है, हमारा तो ये बहुत बड़ा है, 250 लोग यहाँ रह सकते हैं, मगर इतना बड़ा नहीं बना सकेंगे तो एटलीस्ट 2, 3, 4, 5 रूम्स बनाइए जितना भी पॉसिबल है, और कुछ कैफेटेरिया होना चाहिए जहां पर बैठ के लोगों को प्रॉपर रूप से खाना वगैरह दे सकेंगे, कुछ ब्रेकफास्ट कर सके, मगर ये कंपल्सरी बात है कि वेस्टेज ऑफ फूड नहीं होना है, कहीं भी नहीं होना है, तो इस बात को भी ध्यान देना है। तो म्यूजियम जब बनाएंगे तो उस समय याद रखें कि आने वाले 20-25 साल के बाद भी आपका संग्रहालय जो है वो लोगों को उतना ही फ्रेश लगना चाहिए। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा ठीक से प्लानिंग बनाना होगा, थोड़ा सा मॉडर्न टेक्निक्स को यूज करना होगा, विजिटर अट्रैक्शंस को ध्यान देते हुए आपको इंटरप्टिव मेथड्स को, कम्युनिकेशन मेथड्स को यूज करना होगा, उसके ग्राफिक पैनल्स, ऑब्जेक्ट लेबल्स, ई लेबल्स, इमेजेस एंड इलुस्ट्रेशन जो भी आप यूज करते हैं, ऑडियो वीडियो टेक्नोलॉजीज, ऑडियो गाइड पोर्ट वगैरह जिसको हम कहते हैं, सो इमर्सिव इफेक्ट्स, लाइटिंग इफेक्ट्स, लोटेक इंटरेक्टिव, हाईटेक इंटरेक्टिव, हैंडबोर्ड्स, ये सब आपको प्रॉपर रूप से यूज करने हैं। अभी जब परमानेंट एग्जीबिशन आज की तारीख में इस तरह से हम देखते हैं, बट स्मॉलेस्ट म्यूजियम, ये दुनिया का सबसे छोटा म्यूजियम जो स्विट्जरलैंड के इसमें माना जाता है, इस तरह से भी आप अपने घर में छोटा सा एक सिर्फ विंडो को यूज करके बनाया गया है, तो इस तरह से भी कर सकते हैं। टेम्पररी एग्जीबिशंस को हम निर्माण कर सकते हैं, अगर हमारे पास अपना ओन स्पेस नहीं है, हम स्पेस रेंट भी नहीं दे सकते हैं, तो आप टेम्पररी एग्जीबिशंस कर सकते हैं उस तरह से। फिर आप पोर्टेबल एग्जीबिशन की जो मैं बात कर रहा था, इट इज वेरी कन्वीनियंट एंड वेरी इजी, इसको प्रॉपर रूप से अगर आपने डिजाइन किया तो आप बहुत अच्छी तरीके से इसको यूज कर सकते हैं। तो ये तो उसमें अभी कई सारे टेक्निक्स आ गए हैं। ये हमने विश्व का सबसे बड़ा पोर्टेबल एग्जीबिशन बनाया था जो 25,000 स्क्वायर फीट में था और जो अमेरिका में न्यूजर्सी में हमने बनाया, यानी बनाया हमने यहाँ जलगांव में और उससे ले गए हम अमेरिका, तो इस तरह का एक हमने अलग प्रयोग किया था। आज की नई टेक्निक्स में, मॉडर्न टेक्नोलॉजी में एक्टिव एग्जीबिशन, ऑटोमेटिक स्क्रोलिंग एग्जीबिशन भी आ गए हैं। तो ये एग्जीबिट पैनल के बारे में आप अगर जान लेंगे तो आप ये एक बात को याद रखिए, आपके घर को, आपके ऑफिस को, आपके हॉल को,
आप एक अच्छा म्यूजियम बना सकते हैं अगर आप इस टेक्निक को अच्छी तरह से जान लेंगे। अभी तो टचलेस गेस्चर बेस्ड एग्जिबिट्स आए हैं, ये बच्चे जिस तरफ हाथ हिलाएगी ये शार्क उस तरफ आ जाएगा, तो ये टचलेस गेस्चर्स आ गए हैं अभी, जिसे कई सारी टच मैजिक जैसी कंपनियां जिसे बनाती है। और ये आप देख रहे हैं रेस्पॉन्सिव एग्जीबिशन, आपको ये दिखाई दे रहा है सामने, तो आपको ये लगता होगा कि ये हिल रहा है ध्यान से देखेंगे तो ये म्यूजियम ऑफ मॉडर्न आर्ट अमेरिका में जो है, तो उनके 16 क्यूरेटर्स ने मिलकर के इसे बनाया। सो इट्स कॉल्ड एज रेस्पॉन्सिव एग्जीबिशन। तो छोटी छोटी टेक्निक्स को रेस्पॉन्सिव इंटरेक्टिव एग्जीबिशन, अभी ये इस टर्म को मैं ज्यादा डीप में आपको शायद ये नहीं कर पाऊंगा। आप जिस तरह से सोचते हैं, जो विचार करते हैं, आप जो देखना पसंद करते हैं, आप जो कुछ पूछते हैं, तो उस तरह से आपके सामने जवाब भी आ जाता है। इसका एक सिंपल एग्जाम्पल मैं बता सकूंगा, पूना में साधु वासवानी जी के जीवन पर दर्शन नाम का एक म्यूजियम बनाया गया है। आप जो सवाल पूछते हैं तो साधु वासवानी जी आपके सामने आकर के आपको जवाब दे रहे हैं, तो ऐसा आप वहां देख सकते हैं। सो इट्स कॉल्ड एज द रेस्पॉन्सिव इंटरेक्टिव एग्जीबिशन। इसके आगे चलकर भी और कई न्यू टेक्निक्स अभी आ रही है, जिसमें मैंने हमारे कोर्स में सिखाया था AI बेस्ड यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड और ऑर्गुमेंटेड रियलिटी टेक्नोलॉजी यूज्ड म्यूजियम्स भी है। सो आई जस्ट वॉन्ट टू सिंसियरली से दैट म्यूजियम्स वेयर मास एंड क्लास विदाउट एनी बाउंड्रीज। लोग आपके पास आते हैं जहां लोग अपनी जाति धर्म, मैं बड़ा हूं, मैं छोटा हूं, मैं बहुत रिच हूं, मैं बहुत पुअर हूं, ये सारी जो बॉर्डर्स है उसको कहीं दूर रख करके वो संग्रहालय में आते हैं। तो आप हो सके उतनी कोशिश कीजिए कि स्पेस को अच्छे से अच्छा यूज करके, उसको अच्छे से अच्छा ब्यूटिफिकेशन उसका अच्छी तरह से करके, उस संग्रहालय को एक एक इस तरह का जगह बनाइए जो लोगों की दिलों को एक एक स्पेस में कन्वर्ट कर दे। रियल म्यूजियम्स आर प्लेसेस वेयर टाइम इज ट्रांसफॉर्म इनटू स्पेसेस। लोगों को ऐसा लगे कि यहां से जाने के बाद भी वो उसके बारे में सोचते रहे और वो निरंतर आपके यहाँ पर आते रहे। सो अ विजिट टू अ म्यूजियम इज अ सर्च फॉर ब्यूटी, ट्रूथ एंड मीनिंग इन आवर लाइव्स। सो सुंदरता की, सत्य की और हमारे जीवन के मतलब को, हमारे जीवन का सही मायने में अर्थ समझने के लिए हमें जो है संग्रहालय में जाना चाहिए। सो गो टू म्यूजियम्स एज ऑफन एज यू कैन। सो जितना पॉसिबल हो सके उतनी बार संग्रहालय में जरूर विजिट कीजिए। समय की सीमा अवधि होने की वजह से या बीच में जो भी कुछ टेक्निकली होने की वजह से अगर मेरी कुछ गलतियां हुई हो तो मैं आप सबकी हाथ जोड़ करके क्षमा मांगता हूँ। और मेरी हमेशा की आदत की वजह से मैं भी यहाँ पर रुक के हमारे क्वेश्चन आंसर सेशन के लिए हम आगे बढ़ते हैं। सो थैंक यू। म्यूजियम मास एंड क्लास विदाउट एनी बाउंड्रीज। What a line, sir. What a line. We are really pleased by today's session. So let's move to our Q&A session. So Arunita Shankar is asking. Yes. Arunita ji, very easy. आज की तारीख में ये जानकारी पाने के लिए कोई दिक्कत नहीं है. सिर्फ गूगल में इतना सर्च कीजिए एग्जीबिशन पॉलिसी ऑफ अ म्यूजियम और डैश डाल दीजिए इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम ICOM और इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम्स गाइडलाइंस फॉर एग्जीबिशन पॉलिसी ऑफ म्यूजियम, इतना वर्ड डाल दीजिए गूगल में, आपको सब जानकारी आपके सामने आ जाएगी। उन्होंने बहुत अच्छा वर्क किया है, सब जानकारी प्रॉपर रूप से PDF फाइल और टेक्स्ट फाइल के साथ में उन्होंने नेट पर रखी है गूगल में ICOM इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम्स। और आपने जो सवाल पूछा सिर्फ वो वर्ड वहां आगे रखिए, आपको पूरी जानकारी क्लियरली मिल जाएगी। इफ अगर आपको नहीं मिलती है तो जरूर बताइए, हम आपको प्रोवाइड करेंगे। ओके सर, इज देयर एनी सेकंड क्वेश्चन बाय शुभब्रत बनर्जी। या थैंक यू, कुड यू गिव अ फ्यू एग्जांपल ऑफ म्यूजियम्स वेयर वी कैन फाइंड अटेम्प्ट्स टू इमोशनली कनेक्ट विद द विजिटर्स। या सो इमोशनली कनेक्ट होने के लिए दो तरीका ये होता है, एक छोटे जो म्यूजियम होते हैं प्रॉपरली, तो मैं हमारे कोर्स में इसके बारे में ज्यादा बताता हूँ। बड़े म्यूजियम्स में लोग पॉसिबल शायद होता नहीं होता है कि वो इमोशनली टच हो जाए, मैं एग्जांपल दूंगा उसके, बट स्मॉल म्यूजियम्स में वो जल्दी से इमोशनली अटैच हो जाते हैं। इसका सिंपल सा एग्जाम्पल, क्योंकि छोटे म्यूजियम जो होते हैं वो छोटे छोटे गाँव में होते हैं, देन इसमें
हमारे गांव की कोई चीज, अगर मेरा छोटा सा गांव है और वहां पर अगर कोई आर्टिफैक्ट है, जैसे अगर हम मध्य प्रदेश के खरगोन डिस्ट्रिक्ट में कसरावद नाम से जो म्यूजियम है, तो उस कसरावद का जो म्यूजियम है लोकल, या फिर कर्नाटका में गदग डिस्ट्रिक्ट में लकुंडी नाम का जो प्लेस है, तो सो वहां पर म्यूजियम जो बनाया है गवर्नमेंट ने, तो ये उस गांव का हेरिटेज है। और अगर मैं अमेरिका की अगर बात करता हूं, तो न्यू जर्सी में एडिसन शहर में जो एडिसन के नाम से जो एडिसन पब्लिक लाइब्रेरी बना है, एक्चुअली इट इज अ लाइब्रेरी बट इट्स वन टाइप ऑफ म्यूजियम इज देयर, तो लोग उसको इमोशनली टच हो जाते हैं। तो यहाँ भारत में बड़े म्यूजियम की जब हम बात करेंगे, तो जैसे अगर हम इंडियन म्यूजियम कोलकाता की जब बात करते हैं, या फिर हमारे नागार्जुन कोंडा जो आंध्र प्रदेश का है, वहां का जो म्यूजियम की बात करते हैं, वहां लोग इमोशनली टच हो जाते हैं, क्योंकि हमारी आस्था के साथ जो चीजें जुड़ी होती है तो उसको हम ध्यान ज्यादा देते हैं। सेकंड थिंग, अगर हमारे एंसेस्टर्स जिसको हम कहते हैं, या फिर मैं अगर मराठा कम्युनिटी हूँ, छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में अगर उनके कुछ वस्त्र आभूषण मुझे दिखाई देते हैं, तो मुझे तुरंत में उसमें इमोशनली, क्योंकि एक मराठा लाख मराठा, कोई अगर हमारे सिख भाई है तो वो उसके साथ जुड़ जाएंगे, अगर हमारे बंगाली भाई है तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी के कुछ अगर ओरिजिनल लेटर्स अगर मेरे पास है, अगर आप हमारे यहाँ आ जाते तो जुड़ जाते, मगर उस तरह से वहां का जो गाइड होता है वो भी उनको प्रॉपरली इंफॉर्मेशन देना चाहिए, क्योंकि कई बार तो सामने चीजें होती है बट हमें कुछ नहीं पता होता है, उस वहां पर कोई इंफॉर्मेशन लिखा भी नहीं होता है, तो हम लोग बस ऐसे ऐसे देख के निकल जाते हैं। मगर अगर गाइड जब बताता है कि आप बंगाल से आए हैं, आप कलकत्ता से आए हैं, हमारे यहाँ पर ये लेटर्स है जो रविन्द्रनाथ जी ने लिखे हुए है और महात्मा गांधी को उन्होंने लिखे हुए लेटर्स है, तो आपको खुशी होगी कि चलो मैं ये हमारे यहाँ से जुड़े हुए हैं। अगर हमने ये कह दिया कि वहां से, यानी पश्चिम बंगाल का जो भी कल्चर है, तो वो कल्चर और हमारे यहाँ पर इस संस्कृति से जुड़े हुए ये आर्टिफैक्ट्स है, अगर कोई उड़ीसा से आते हैं, अगर हम उनको कहते कि कोणार्क रघुराजपुर में जो बने हुए ताड़पत्र पामली मैनुस्क्रिप्ट हमारे पास देखिए ये कलेक्शन, तो हम जुड़ जाते। सो इमोशनली टचअप हर संग्रहालय में हो सकता है, बस जरूरत है एडमिनिस्ट्रेशन या मैनेजमेंट जो होता है वो लोगों को प्रॉपर रूप से उसके साथ जोड़ने की। अब मैं हमारे गांधी फाउंडेशन का एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ, जब हमारे यहाँ रेल डिपार्टमेंट के लोग आते हैं भुसावल या मनमाड़ बॉम्बे से, तो रेल डिपार्टमेंट के लोग आते हैं तो हम उनको म्यूजियम में ले जाने से पहले गांधी एंड रेलवे नाम की किताब जो डॉक्टर वाई पी आनंद उन्होंने पब्लिश की थी, जो नेशनल गांधी म्यूजियम के डायरेक्टर थे, हम उनको दिखाते हैं और बोलते हैं कि गांधी जी ने रेल के बारे में क्या क्या कहा था, वो तुरंत जुड़ जाते हैं पहले ही, और फिर बाद में जाकर के क्या होता है संग्रहालय में उनका इमोशनल टच कायम रह जाता है। सो लाइक दैट एवरी म्यूजियम हैव सच टाइप ऑफ पावर्स, हर संग्रहालय में ये ताकत है, बस उसे हमें यूज करना आना चाहिए, मकसद ये होना चाहिए वेलफेयर ऑफ ऑल, इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। सो थैंक यू, हियर इज द नेक्स्ट क्वेश्चन एंड द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे। Yeah, sir, I have a question regarding the entry fee process of museum. In a museum in Kolkata operated by SI is applied 20 rupees entry fee, but online system, but network connection, there is a very weak that many of the people fail to visit the museum due to lack of network and link for the payment method. So is this problem can cause a problem regarding the visitorship of any museum, or what can be remedy of such network issues to visit any museum? आप डिजिटली म्यूजियम को विजिट करना चाहते हैं या फिजिकली विजिट करना चाहते हैं, इसके बारे में देखिए। अगर आप अगर आपने एक बार पैसे पेड किए हैं फिर भी अगर आपको वो नहीं दिखाई देता है तो आप कंप्लेंट कर सकते हैं, उनका ईमेल आईडी होता है या उनका फेसबुक पेज होता है, आजकल तो हम जो भी ये करते हैं, अगर मुझे कहीं दिक्कत आती है तो मैं तुरंत उनके फेसबुक पेज जो होता है उस पर मैं लिख देता हूँ, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं, उनका जो ईमेल आईडी होता है उस पर भी मेल कर सकते हैं, और आपको जो प्रॉब्लम हो रहा है उसका स्क्रीनशॉट जरूर लीजिए ताकि वो इम्प्रूवमेंट कर सके उसमें, या अथॉरिटीज आप डायरेक्ट फोन करके भी बात कर सकते हैं। और अगर फिजिकली आप जाके अगर करते हैं, जैसे अगर आपने 20 रुपए की बात की है, तो हम ये कहते हैं कि हम बाहर जाने के बाद अगर दो वड़ा पाव अगर खा लेते हैं या दो भजिया खा लेते हैं तो 20 रुपए खर्च हो जाते हैं, तो कई बार हम ये सोचना है कि उस 20 रुपए में हमने क्या पाया, अगर हमें कुछ जानकारी प्रॉपर रूप से नहीं मिल रही है तो आप उस तरह से एक मूवमेंट बनाइए, क्योंकि हमेशा ये होता है लड़े बगैर कुछ मिलता नहीं, संघर्ष जरूर करना है, तो जरूर इस तरह से कोशिश कीजिए, मगर उसको एक अच्छा, अगर आपका विचार अच्छा है, आप चाहते अच्छे हैं, तो मिलके कोशिश कीजिए, हमें जरूर इसमें बदला होगा, मगर हम जब तक एक नहीं बनेंगे
कोई बदलाव पॉसिबल नहीं। इंडियन म्यूजियम कोलकाता में अभी अभी चेंजेस हो रहे हैं, ये बड़े अच्छी बात है, नहीं तो अब तक तो बहुत बुरा हाल था वहां पर भी। So there's no more question. So we are ending our session here. So really thanks, sir, for giving your important time. And this is a really wonderful lecture. Thank you, And thank you, thanks a lot. one important Yes. announcement. Our next session is on tomorrow. The topic is when the foundation myth of India is on Varna and Jati, dislodging caste and gender oppression and engaging castelessness and gender free practice. And our speaker is Dr. Gajendra Ayathurai. And if you guys want, please follow us on Instagram. The link is in the comments below. So thank you all. Good night. Thank Good you. night, sir. Thank you. Thanks a lot. Or if you have any question regarding museums, you can send to us. So thank you. Thank you. Thanks a lot once again.